पूरा जो हमारे नेजल कैविटी है, उस नेजल कैविटी के कारण इंटरनल हमारी नस नाड़ियों में कफ का जन्म से लेके अभी तक थोड़ा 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 एक सेल, जो डेड सेल होते हैं, उनकी जो एक्यूमुलेशन है हमें पता ही नहीं लगता है। वो जो जमावट है वो कटेगी कटेगी पिघलेगी, और जो दीर्घ श्वसन क्रिया जो अपन लेते हैं उससे इंटरनल एक एक नस नाड़ी में जल की मात्रा बढ़ेगी, और वो जमा हुआ मल जल उसको साफ कर देगा, कट कट करके निकलेगा। और आप जैसे जैसे वो साफ होता जाएगा, पूरा कप साफ होता जाएगा, आप वैसे वैसे हल्का फील करोगे, वैसे एक दिन में होने वाला काम नहीं है, टाइम लगने वाला है, लेकिन 100% क्योर का कितना ही आपने जो दवाइयां ले करके जो ड्राई करके सूखा जैसे ही कफ बना, आपने दे मेडिसिन उसको सुखा दिया, ड्राई उस कफ की जम करके लहरें बन गई, एक पे दूसरी तीसरी, जैसे हम कपड़ों की या इसकी देखो एक तय बनी, एक पेज दूसरा पेज तीसरा, ऐसे वो थोड़ा कम बना, मेडिसिन वो सूख गया। आपको लगा हाँ आज तो कफ नहीं है, फिर बना, फिर मेडिसिन, और आज तो कफ नहीं है, फिर बना। क्यों? बॉडी का नेचर है, नेचर वो उस जबक कचरे को बाहर निकालना चाहता है, और हम उसको रोकना चाहते हैं। जैसे अंदर सफाई कंप्लीट, ऑटोमेटिक कफ क्योर। आपको एक्सेस कम करना, ऑटोमेटिक करते जाओ। अब राइट से भरो, लेफ्ट से छोड़ो। राइट से भरो, मैं भी पंखों वाला होता, सुन रे गुलाब चमेली जूही, चंपा मुझे बता दे तू ही, सीता कहाँ पुकारे राम, पतित पावन सीताराम। मेरे मनहारी कहीं देखी हो जनक दुलारी, तेरे जैसी चोटी शाम, राम सिया राम जय जय राम। ओ श्यामा हिरनी तू ही बता दे, जनक
नंदनी मुझे मिला दे। तेरे जैसी आँखें श्याम पतित पावन सीताराम। हे अशोक मम शोक मिटा दे। चंद्रमुखी से मुझे मिला दे। होगा तेरा सच्चा नाम राम सिया राम जय जय राम। हो वन वन ढूंढ रहे रघुराई। जनक दुलारी कहीं ना पाई। गीतराज ने किया प्रणाम पतित पावन सीताराम। ओ चख चख कर फल शबरी लाई। प्रेम सहित खाए रघुराई। ऐसे मीठे नहीं है आम राम सिया राम जय जय राम। ओ विप्र रूप धरि हनुमत आए। चरण कमल में शीश नवाए। कान्हे पर बैठाए राम पतित पावन सीताराम। हो सुग्रीव से करी मिलाई। अपनी सारी कथा सुनाई। बाली पहुँचाया निज धाम राम सिया राम जय जय राम। हो सिंहासन सुग्रीव बिठाया। मन में वह भारी हर्षाया। वर्षारी तो आई है राम पतित पावन सीताराम। हे भाई लक्ष्मण तुम जाओ। वानरपति को यूं समझाओ। सीता बिन व्याकुल है राम सिया राम जय जय राम। हो देश देश वानर भिजवाए। सागर के सब तट पर आए। सहते भूख प्यास और घाम पतित पावन सीताराम। हो संपाति ने पता बताया। सीता
को रावण ले आया। सागर कूद गए हनुमान, राम सिया राम जय जय राम। ओ कोने कोने पता लगाया, भगत विभीषण का घर आया। हनुमान को किया प्रणाम, पतित पावन सीताराम। ओ हनुमान वन में आए, वृक्ष तले सीता को पाए। आंसू बरसे आँखों याम, राम सिया राम जय जय राम। ओ रावण संग निशिचरिला के, सीता को बोला समझा के। मेरी ओर तुम देखो वहाँ, पतित पावन सीताराम। हो मंदोदरी को बना दुदासी, सब सेवा में लंकावासी। भवन चल कर विश्राम, राम सिया राम जय जय राम। ओ चाहे मस्तक कटे हमारा, मैं नहीं देखूं बदन तुम्हारा। मेरे तन मन धन राम, पतित पावन सीताराम। हो ऊपर से मुद्रिका गिराई, सीता जी ने कंठ लगाई। हनुमान ने किया प्रणाम, राम सिया राम जय जय राम। हो मुझको भेजा है रघुराया, सागर कूद यहाँ मैं आया। मैं हूँ रामदास हनुमान, पतित पावन सीताराम। हो माता की आज्ञा मैं पाऊं, भूख लगी मीठे फल खाऊं। पीछे मैं लूँगा विश्राम, राम सिया राम जय जय राम। ओ वृक्षों को मत हाथ लगाना, भूमि गिरे मधुर फल खाना। निशाचर
हो हनुमान ने वृक्ष उखाड़े, देख देख माली ललकारे। मारे मारे पहुँचाए राम राम सिया राम जय जय राम। ओ अक्षय कुमार को स्वर्ग पहुँचाया, इंद्रजीत फांसी ले आया। ब्रह्मपास से बंधे हनुमान, पतित पावन सीताराम। ओ सीता को तुम लौटा दीजो, उनसे क्षमा याचना कीजो। तीन लोक के स्वामी राम राम सिया राम जय जय राम। ओ भगत विभीषण ने समझाया, रावण ने उसको धमकाया। सन्मुख देख रहे हनुमान, पतित पावन सीताराम। हो रुई तेल घृत वसन मंगाई, पूछ बांध कर आग लगाई। पूछ घुमाई है हनुमान, राम सिया राम जय जय राम। हो सारी लंका में आग लगाई, सागर में जा पूछ बुझाई। हृदय कमल में राखे राम, पतित पावन सीताराम। ओ सागर कूद लौट कर आए, समाचार रघुवर ने पाए। जो मांगा सो दिया राम राम सिया राम जय जय राम। हो वानर रीछ संग में लाए, कितनी आनंददायी है ये क्रियाएं। मन सहित सिंधु तट आए। आप अंतःकरण का शुद्धिकरण करते रहे, एकदम सहज सरल शुद्ध बुद्ध की ओर बढ़ते लगते हैं। नल नील बनावे, अंतर्मन से राम राम लिख सिला तैरावे। आनंद का प्रवाह बहने लगता है। हम हो एक निशाचरों की
सरल निर्मल आनंदित हो जाते हैं। गरज कर हुई लड़ाई वानर बोले जैसी बहुत बहुत बड़ी